भाई सुबह टाइम हो रहा है अभी 7:30 के अराउंड, सुबह 7 बज रहे हैं। ऑफिस से अभी निकला था, नाइट शिफ्ट थी आज की। सोचा थोड़ी देर वॉक करूँगा। देखो मौसम ऐसा हो रहा है, देख रहे हो क्या मस्त बारिश हो रही है। बारिश तो ठीक है, मौसम कितना ठंडा ठंडा हो गया भाई। अभी कितनी धूप हो रही थी 3-5-6 दिन से। भाई साइड साइड में वॉक कर लेते थोड़ी देर। ये देखो, ओहो भाई कितनी मस्त ठंडी ठंडी हवा चल रही है। वो देखो ऊपर का स्काई देख रहे हो। व्यू देखो भाई, ये देखो। ओह, गर्मियों का टाइम और ऐसा मौसम, क्रेजी। आराम से जाना पड़ेगा भाई। बारिश हो रही है, पानी गिर रहा है सर पे, बाल हो जाएंगे अभी चिपके से, इसलिए चले जाते हैं अंदर चुपचाप से। मज़े लेने यहीं खड़े होके ले लो। ये देखो, भाई ये तो छोटा सा ही ब्लॉग बनेगा, आज तो बाहर जाएंगे नहीं। चलो फिर यहाँ से करते हैं एंट्री। देख लिया भाई आपने, इधर से तो बंद कर रखा है क्योंकि आज है सैटरडे। तो क्लीनिंग का काम कर लेते हैं सुबह सुबह ना, वापस आगे से ही भाग के जाना पड़ेगा। ये वैक्यूम कर देते हैं पूरा, ड्राई क्लीनिंग टाइप, और फिर इसको फिर सुखाते हैं बैठ के 2-3 घंटे। मैट वगैरह, सोफ़ा वगैरह जो भी है। अब देखो भाई, ये कर दिया ये वाला कैमरा पीछे वाला। अब पता नहीं भाई फ़ोन के कैमरे की क्वालिटी इतनी बढ़िया आ रही है या आपको भी ऐसा ही दिख रहा है जैसा मुझे दिख रहा है आंखों से डायरेक्ट। ओह क्या रिकॉर्ड करा है भाई। हाँ अंदर आ गए हम, जा रहा हूँ वापस फ्लोर पे, लॉग आउट करेंगे और जाएंगे घर। बाहर का मौसम तो बिल्कुल क्रेजी हो रहा है। गाइस 3rd फ्लोर डी वो रहा। आज तो बस भाई मौसम ही दिखा और तो कुछ खास था नहीं, लेकिन बट मौसम तो खेड़ा ही था। चलो गाइस, सी यू।